ऐसा फार्म दिखाने जा रहा हूँ जो कि मेरे कुलीग एग्रीकल्चर फैसलाबाद के वो रन कर रहे हैं। सिर्फ उन्होंने 20 फीमेल काव से ये एनिमल स्टार्ट किए थे। माशाल्लाह अब तो एक प्रॉपर फार्म बन चुका है जिसमें कोई 70 के करीब एनिमल्स इस वक्त हर्ड पहुंच चुका है, जिसमें अब इनके पास जो नंबर ऑफ़ एनिमल्स ज़्यादा हैं और स्पेस कम है, जिसकी वजह से अब इनमें से कोई हमें भी कुछ 4 एनिमल हमने भी इनसे ख़रीदे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये एक इम्पोर्टेड ब्लड लाइन का इनके पास फार्म है और मुकम्मल जो है डच ब्रीड के एनिमल्स हैं। और इस तरह जो छोटे फार्म हैं, छोटी इन्वेस्टमेंट से भी माशाल्लाह आगे आप बड़ा फार्म डेवलप कर सकते हैं। तो हमारी कोशिश है कि जितने भी छोटे फार्मर हैं उनको इम्प्रूव किया जाए और इंशाल्लाह आप हमारे साथ राब्ते में रहें।